हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? आप जैसा कि देख पा रहे हैं, मेरा नया साइट ओमान सलाला औकद में काम चालू है उसका, और उसका ताबुक लगाया जा रहा है। ये देख रहे हैं, ये ताबुक लग रही है, और ये हमारे कुछ बांग्लादेश के भाई लोग काम कर रहे हैं यहाँ पर, खैरुल और ताल्तो, जो बहुत ही अच्छा काम करते हैं। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें।